अलग भी रखेंगे। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? कहाँ है? कहाँ है वो? कछु नहीं सूत रहो सो पर सीधे। सीधे सूत सीधे ठंड लग रही। स्वेटर पहन के कैसे सो रहा है? ठंड पड़ रही स्वेटर तो पहनना पड़ा तो वही थोड़ी है कि तू तो हीटर है हीटर है हीटर हीटर रहेंगे। गर्मी की हीटर है तू जुकाम हो बहुत गोली करेंगे मार साले का खोपड़ी तोड़ साले का। मैं क्या करूँगा अपने आप में जो खाऊंगा वो अपने आप में गोली खा लो तो तब भी रखेंगे। दाल पिए कल कर रहा हूँ। प्यारी समझ गई। तो फिर क्या करके जाना? तूने धक्का दे रहा ए नहीं उठना नहीं। उन्होंने धक्का था जब तुम तो सो जा सो सो जा सो जा सो जा सो जा। सो जा तो सो नहीं तो ठीक रहा ऊपर। नहीं ठीक आप नहीं सो ठीक नहीं ठीक रहा। ठीक के ना कसम चढ़ा दे अच्छा अब ठीक आएंगे नहीं कसम चढ़ा दे अब मैं ठीक हूँ। हाँ उसकी मम्मी की कसम है अगर ठीक आई तो भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी। थैंक यू। हाँ नहीं ठीक है विश्वास तो है वो ठीक मैं कहाँ कर रहा फोन कहाँ नहीं दे तो दूसरा को मैं कहाँ कर रहा कुछ मिला गया अभी। स्वामी में कल अपने आप अंदर मत सो जा तुम बहन से सोचो। नीचे बाहर कितनी ठंड पड़ी है मैं क्या करूँ मोरे तो मत सो। मैं तो देखी दिन सो जाए तीसरा को नहीं ये मेरी छींके जीवन तक सही हो जाए तो उसे तो गर्मी आई मुझ फिर सीखे सही हो जाए मैंने ये गर्मी ज्यादा थी। गर्मी की मशीन है तो ये गर्मी की मशीन नहीं कहाँ से हमको ठंड लग रही। तो ठंड है हाँ तू एक मशीन है गर्मी की तो ठंड जाओ ना है नहीं जाओ जाओ मुझे ठंड लग रही है सोना। जाकर मोर ठंड लग रही तो का अपना ठंड लग रही तो नहीं लग तू तो एक मशीन है जाओ कि मैं चली जाऊँ। तू कौन मैं नहीं छोड़ी तुम्हारे फिर मैं और ज्यादा ठंड नहीं होगी उसमें मैं क्या करूँ? तू तो एक मेरी मशीन है कि मैं नहीं सही जा हो रही मैं नीचे सो गई। नहीं नहीं जा रहे तू यहीं जा सो नहीं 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 जा रहे
नहीं यार यहीं सोई नहीं जा रहा है तो मैं तो छींक रहे ऊपर है मैं तो मजाक कर रहा हूँ नहीं तेरी क्या मजाक नहीं देख क्या मतलब जोड़े लगो है देख बोल रहा हूँ देखा देखा बाय कर दे बाय बाय मैं तो मजाक कर रहा हूँ प्रैंक वीडियो बना कैसा लगा मेरा मजाक? लो तेरी कार एक्शन तो गाइस आपने देखे क्या क्या खतरनाक रिएक्शन होने वाले थे, इसलिए हम अपनी वीडियो रोकते हैं यहीं पर। मिलते हैं और वीडियो के अगले पार्ट में।